الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری سب سے بڑی کامیابی، سب سے بڑا کمال، سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے ہمیں اور آپ کو خیر کی ہر بات سکھلائی اور شر کی ان تمام باتوں سے آگاہ کیا جس سے ہماری اور آپ کے آخرت کا نقصان ہو سکتا ہے یا دنیا میں ایک اچھی زندگی سے ہم اور آپ محروم ہو سکتے ہیں۔ حاضرین جمعہ، اسلامی شریعت ایک مسلمان کو مثالی مسلمان بننے کے لیے جو تعلیمات دیتی ہے، جو باتیں سکھلاتی ہے، ان میں سے ایک اہم تعلیم یہ بھی ہے کہ مسلمان اپنے آپ کو دوسروں کے حق میں نفع بخش بنا کر رکھے، میری اور آپ کی ذات سے دوسروں کا بھلا ہونا چاہیے، دوسروں کا فائدہ ہونا چاہیے۔ ہماری طرف سے دنیا میں انسان ہو کہ دنیا کی دیگر مخلوقات ہوں، انسانوں میں ہمارے اپنے متعلقین رشتہ دار ہوں کہ پرائے اور اجنبی ہوں، وہ آپ کا پڑوسی ہو یا آپ کے ساتھ معاملات کرنے والا انسان ہو، ہر ایک کے حق میں خود کو نفع بخش بنانا یہ مثالی مسلمان ہونے کی علامت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے، لوگوں کو فائدہ پہنچائے۔ اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو آج کے دور میں ہمیں سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ایک آدمی کے کام آنا، ایک ضرورت مند کی مدد کرنا، ایک آدمی کے حق میں اپنے آپ کو مفید بنانا، سماج کے لیے مسئلہ اور مصیبت بننے کے بجائے سماج کے لیے رحمت کا باعث بننا، سماج میں ہمارے وجود کو لوگ خیر و برکت کا سبب سمجھیں، ہمارے وجود کو غنیمت سمجھیں، ہم سے لوگوں کا بھلا ہو کہ اگر ہم کبھی نہ نظر آئیں تو لوگوں کو ہماری کمی محسوس ہو، ایسی زندگی ہم اور آپ کو جینے کی کوشش کرنی چاہیے، اور یہی ایک مسلمان کی زندگی ہے۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحابیہ رونے لگی، صحابہ نے تسلی دی، ان کو تسلی دی، کہا کہ پریشان مت ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم سے جدا ہو کر گئے ہیں، ہم سب کو اس کا غم ہے، اللہ کے نبی بہتر ہی جگہ گئے۔ اس صحابیہ نے جو بات کہی اصل میں وہ سمجھنے کی ہے، انہوں نے کہا میں اس لیے نہیں رو رہی ہوں کہ اللہ کے نبی جدا ہو گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کا صدمہ تو ہے اپنی جگہ، لیکن اللہ کے نبی کے اس دنیا سے جانے کی وجہ سے آسمان سے جو وحی کا سلسلہ زمین سے جڑا ہوا تھا، جو اللہ کی رہنمائی ہمیں ملا کرتی تھی، اس رہنمائی سے ہم محروم ہو گئے، اس لیے مجھے زیادہ رونا آ رہا ہے۔ سبحان اللہ،
इस खातून ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हैसियत से देखा कि आपका वजूद अल्लाह ताला की इस रहमत को हम तक पहुंचाने का जरिया था। अब वो सिलसिला चला गया तो अल्लाह के नबी का वजूद का जाना गोया हम और आपके लिए बहुत बड़ा खसारा इस हैसियत से भी है। सुभान अल्लाह। हाजिने गिरामी, इसीलिए इस्लामी शरीयत की इस तालीम को हम और आप याद रखें कि हमसे लोगों का फायदा होना चाहिए। अब यह फायदा आदमी अपने माल से पहुंचा सकता है, आदमी अपनी सलाहियतों से पहुंचा सकता है, आदमी अपने ताल्लुकात से पहुंचा सकता है, आदमी अल्लाह ताला की दी हुई किसी भी चीज को दूसरों के मफाद में इस्तेमाल करे, दूसरों के लिए इस्तेमाल करे, इंसान किसी भी चीज को इस्तेमाल कर सकता है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्यदुल उल्या खैरुम मिन अल्यदिस सुफला, ऊंचा हाथ निचले हाथ से बेहतर है, यानी लोगों को देने वाला हाथ लोगों से लेने वाले हाथ के मुकाबले में बेहतर है। इस्लाम यह कहता है कि तुम्हें इतना कमाना चाहिए कि खुद खाने के बाद दो चार लोगों की मदद कर सको, इसलिए कि इसी तरह तुम लोगों के हक में माल के एतबार से नफा बख्श साबित हो सकते हो। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको हुक्म दिया والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض, मोमिन आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं, يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, ये जहां रहते हैं एक दूसरे को नेकी की तरगीब दिलाते हैं और बुराइयों से एक दूसरे को रोकते हैं। सुभान अल्लाह। इस्लामी शरीयत की तालीमात का अगर हम जायजा लेते जाएं, यह मसला बहुत साफ है इस्लामी शरीयत में कि एक मोमिन को अपने आप को दूसरों के हक में मुफीद बनाना चाहिए। अब यहां एक दो अहम बातें जिनकी तरफ हम और आपको तवज्जो देनी चाहिए। सबसे पहला मसला ये याद रखें, तिजारत में और खिदमत में एक बुनियादी फर्क है। ये जो खुद को नफा बख्श बनाने की बात है ये खिदमत की बात और तिजारत एक दूसरी बात है। तिजारत में आदमी सामने वाले को फायदा भी पहुंचाता है इस्लामी शरीयत की रोशनी में। सही तिजारत इस्लामी तिजारत अगर हो तो तिजारत में आदमी सामने वाले को फायदा पहुंचाता है और खुद भी फायदा लेता है, यह तिजारत है। और खिदमत यह है कि सामने वाले की खिदमत और मदद आप बेलौस करते हैं, बेगरज करते हैं, आपका कोई मतलब नहीं होता, आप सिर्फ सामने वाले के मफाद को उसके फायदे को मद्देनजर रखते हैं। आज के दौर में खिदमत खल्क का यह तसव्वुर खत्म होता जा रहा है, लोगों ने खिदमत को भी तिजारत बना लिया है। हम कुछ देंगे हमारे वक्त में तुम हमारे काम आना, या फिर हमारा फलां काम तुम मानोगे हम तुम्हारा फलां काम करेंगे, इसे खिदमत नहीं कहते, इसे समाज के हक में मुफीद बनना नहीं कहते, इसको तिजारत कहते हैं। आप अपना मफाद अल्लाह के पास, आपको इसका कोई बदला भी नहीं मिलेगा। क्यों? इसलिए कि जो खिदमत आपने की उसके बदले में आपने नफा तलब कर लिया। भाइयों, मैंने इस उनवान को आपके सामने इसलिए आज जिक्र करना मुनासिब समझा कि हम और आप जिन हालात से गुजर रहे हैं, आपको पता है लोग किस किस सूरत हाल से दोचार हैं। नौकरियां चली गई, रोजी रोटी के लिए परेशान हैं, लोग बीमार होकर परेशान हैं, लोगों के घरों में वफावात हो रहे, लोग इंतकाल कर जाएं वो परेशान हैं। आज इंसान को इंसान की पहले से ज्यादा जरूरत है। आज हर इंसान दूसरे इंसान का मौकम की मदद का तलबगार नजर आता है, और कुछ नहीं तो एक दूसरे के साथ कुछ हंसकर बोल लेना, दो चार मीठी बातें कर लेना जिससे उसके तन्हाई का एहसास खत्म हो, उसके गम में कमी आए, हमदर्दी के दो बोल, ये भी खुद को दूसरों के हक में नफा बख्श बनाने वाली बात है। आज इस तालीम को जिंदा करने की जरूरत है कि हम ये देखें कि आज हमारे वजूद से लोगों का भला हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इस मुश्किल वक्त में यह नहीं देखना है कि मां निकल जाऊं, मेरा घर निकल जाए, हम बच के निकल जाए। कोशिश यह करनी चाहिए कि हम अपने साथ साथ अपने सारे समाज के लोगों के हक में खुद को मुफीद बना सके। और यह मुफीद बनना कैसे? उसी खिदमत के जज्बे से हम और आपको करना चाहिए। जब आदमी खिदमत करेगा सबकी मदद करेगा, जब आदमी खिदमत करेगा दिन रात में 24 घंटा मदद करने के लिए तैयार रहेगा, जब आदमी खिदमत करेगा उस खिदमत की बरकत समाज पर नजर आएगी, लोगों के अंदर भी नजर आएगी। खिदमत के जज्बे से हम और आपको खुद को समाज के हक में मुफीद बनाने की कोशिश करनी चाहिए। सुभान अल्लाह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको समाज के हक में मुफीद बनने की तरगीब दिलाते हुए यह भी कहा तुईनु सानिअन औ तस्नअ लि अखरक, सदके का नेकी कमाने का एक बाब यह भी है कि किसी को काम आता है वो कर रहा है लेकिन जरूरतमंद है आप उसकी मदद कर दें जिससे उसका काम आसान हो जाए, कहा यह भी सदका है।
ऐसा नहीं कि काम नहीं आता, उसे काम आता है, वो कर रहा है, लेकिन आपके मेरे हाथ बटाने से उसका काम आसान हो सकता है। यह भी करो कि यह भी सदका है, यह भी खुद को नफा बख्श बनाने का एक तरीका है। औ तस्ना अली अखरक, एक आदमी फोहड़ है, बदसलीका है, काम करने का तरीका उसे नहीं आता है, उस काम न जानने वाले को काम करने का तरीका बतला देना या उसे काम करके दिखा देना, काम में मदद कर देना, यह भी खुद को समाज के हक में मुफीद बनाने का रास्ता है। और हद तो यह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी दकीक बात कही, एक बड़ी अहम बात कही जो हम और आपको मरते दम तक जिंदगी भर के लिए याद रखनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबी ने पूछा, अल्लाह के नबी अगर इनमें से कोई भी नेकी मैं ना कर सकूं, अल्लाह के नबी ने कई आमाल गिनाए, उनके आखिर में ये दो आमाल कि जिसे काम आता है उसकी मदद कर दो, जिसे काम नहीं आता उसे काम सिखा दो। सहाबी ने पूछा, अल्लाह के नबी वो भी मुझे ना आए, तो अल्लाह के नबी ने बड़ी काम की बात कही, कहा तकुफ अन الناس शरक, तो फिर एक काम यह करो कि ख्याल रखो कि तुम्हारी तरफ से लोगों का नुकसान ना होने पाए, तुम्हारी तरफ से किसी का बुरा ना होने पाए, तुमसे किसी को तकलीफ ना पहुंचने पाए, यह भी सदका, इस पर भी सवाब है। आप कोशिश करते हैं कि मैं मदद करना तो दूर की बात, मैं कम से कम मसाला नहीं पैदा करूंगा किसी के लिए, यह भी एक दर्जा है खुद को समाज के हक में मुफीद बनाए रखने का। इसीलिए एक मसला याद रखें, अहले इल्म की सीरतें हम पढ़ते हैं, अहले इल्म की जिंदगियों में बाज़ अहले इल्म की सीरतों में लिखा है कि इनका मसला यह था कि इन्होंने कभी ऐसा कोई फतवा नहीं दिया जिससे लोगों के अंदर इंतिशार की कैफियत पैदा हो। सुभान अल्लाह, मतलब यह हुआ कि अहले इल्म ने यह बात बड़ी समझदारी के साथ अपनी जिंदगी में अपनाई कि हम खैर ना फैला सकें तो हमारी जात से नुकसान भी ना होने पाए, समाज के हक में मुफीद बनने का यह भी एक दर्जा है। और यह वही बात है जो अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल-मुस्लिमु मन सलिम अल-मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कामिल मुसलमान वो है कि जिसकी जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। और आज के हालात में लोगों से अपने शर को रोकने का तरीका क्या है, लोगों में खौफ ना फैलाएं, लोगों में ये बीमारी के मुतालिक गैर मुसद्दका खबरें ना फैलाएं, ये जो बीमारी के मुतालिक, बीमारी की हकीकत के मुतालिक उल्टी सीधी बेसनद खबरें फेसबुक पर आ गया, व्हाट्सएप पे आ गया, लोगों में फैला दिया, लोगों में खौफ फैल रहा है, खबरें झूठी हैं, तस्दीक का कोई जरिया नहीं है, और लोग धड़ाधड़ फैलाते जा रहे हैं। और नतीजा क्या है, इतने सारे लोग जहनी बीमारियों का शिकार हो रहे हैं, तनाव का शिकार हो रहे हैं, डिप्रेशन में जा रहे हैं, इस कदर ज्यादा लोग परेशान जिंदगी गुजार रहे हैं। यह भी दर्जा है कि समाज के हक में खुद को मुफीद यूं भी बनाओ कि इस समाज में तुम्हारे जरिए लोगों को परेशानी ना हो, आपके जरिए कोई बात जाए तो अच्छी बात जाए, खैर की बात जाए, लोगों के फायदे की बात जाए। हाजिर गिरामी, आज के खुतबे में जो पैगाम मुझे देना था वो यही है कि समाज में अपने आप को मुफीद बना कर रखो, जब तक हम रहें लोगों का भला हो, और ऐसा भी ना हो कि हम कहें हम फायदा पहुंचा रहे हैं और लोग कहें तुम्हारी वजह से शर फैल रहा है। मुनाफिकीन का एक मसला यह भी अल्लाह ने कहा, वइदा क़ील लहुम ला तुफ़सिदु फिल अर्ज़ क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, जब उनसे कहा जाता जमीन में फसाद ना फैलाओ तो लोग कहते हैं हम तो इसलाह कर रहे हैं, भाई हम फसाद कहां फैला रहे हैं, हालांकि सारी दुनिया गवाही दे रही कि तुम्हारे इन हरकतों से फसाद फैल रहा है। आज अगर कोई ये व्हाट्सएप फेसबुक वगैरह पे अपनी खबरें आगे बढ़ा बढ़ा कर समझता है मैं लोगों में बेदारी ला रहा हूं, अवेयरनेस ला रहा हूं, लोगों को आगाह कर रहा हूं, उनको समझना चाहिए कि आपकी इन हरकतों से फसाद फैल रहा है। आप समझने की इसलाह कर रहे हैं लेकिन आपके समझने से कुछ नहीं होता, समाज की नजर में आपकी इन हरकतों से क्या असर मुरतब हो रहा है यह आपको देखना समझना चाहिए। मेरी अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम सामईन को और सुनने वाली सामियात को अल्लाह ताला इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम अपने आप को समाज के हक में मुफीद बनाकर रखें, हमारी तरफ से लोगों का हमेशा भला हो, कभी किसी का नुकसान ना होने पाए, अल्लाह ताला जब तक बाहयात रखे हमें ऐसा ही रखे कि हमारा वजूद लोगों के लिए बाइस रहमत हो, लोगों के लिए कभी बाइस जहमत न बनने पाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।